हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल में। आज की जो वीडियो है ये WHL जो वेल कंपनी है हेयर ड्रायर के बारे में है। ये मैं अमेजन से लिया हूँ, कुछ 2200 रुपये में डिस्काउंट ऑफर चल रहा था, मुझे मिल गया है। इसको अनबॉक्सिंग करेंगे और इसका जो मॉडल नंबर है ये देखिए। ये एक्चुअली मैन्युफैक्चरिंग जो है 1019 का है और प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन जो है WHL सुपर ड्राई, प्रोडक्ट कोड है 5439024। ये मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ, शायद अभी फोकस हो पा रहा होगा, फिर भी मैं डिस्क्रिप्शन में उसका डाल दूँगा। इसको खोलते हैं, क्या क्या है अंदर देखते हैं। ये दिया है, इसके अंदर ये मिलता है, ये क्या बोलते हैं मुझे एक्चुअली पता नहीं है। और ये मिलता है और उसके ऊपर लगाने के लिए ये मिलता है और एक यूजर मैनुअल मिलता है। ये एक्चुअली एक आयोनिक टेक्नोलॉजी कुछ है उसके साथ आता है और ये कूल शॉट फीचर में है, 3 हीट 2 स्पीड सेटिंग में है। डिटेल में मैं अभी जो भी फीचर्स है आपके सामने दिखाऊंगा। ये देखिए, ये जो बटन है ये कूल शॉट फीचर है, इसका दबाएंगे ना तो गर्म का हवा नहीं निकलेगा। और इधर जो फैन का जो गर्मी है और फैन का स्पीड है आपको इधर से मैनेज करना है। ये जो फैन है बड़ा वाला है, उसकी तरफ करेंगे तो ज़्यादा हवा निकलेगा, इसको कर देंगे तो कम हवा निकलेगा। और ये 1 2 3 लेवल का हीट है। पहला दबाएंगे तो ज़्यादा गर्मी, फिर से दबाएंगे कम गर्मी, फिर से दबाएंगे तो बहुत ज़्यादा गर्मी का हवा इधर से निकलता है। चलिए इसको अभी प्लग इन करते हैं, उसका आवाज़ भी सुनते हैं कि कितना गर्म मतलब नॉइजी है। ये अभी लग गया है प्लग में। अभी हम इसे ये जो है फुल स्पीड में चलेगा। आशा करता हूँ आपको एक आइडिया लग गया होगा कि ये कितना ज़ोर से आवाज़ करता है। बस आज के वीडियो के लिए इतना ही था। इसको आप डिटैच करके, ये भी कुछ है, इसको आप लगा सकते हैं। कुछ कर्लिंग वगैरह किसी को करना है उसके लिए शायद ये यूज़ होता होगा, मुझे तो पता नहीं है। बस वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।